दोस्तों आज मैं जिस वेब सीरीज पर बात करने जा रहा हूँ उस वेब सीरीज का नाम सलाकार है, जो कि स्पाई थ्रिलर वेब सीरीज है जिसमें 1978 के दौर से लेकर 2025 तक इंडिया एंड पाकिस्तान के सीक्रेट मिशंस के टसल को दिखाया गया है रिगार्डिंग न्यूक्लियर बॉम्ब। स्टारिंग मोनी रॉय, नवीन कस्तूरिया, मुकेश ऋषि, सूर्या शर्मा, डायरेक्टेड बाय फारूक कबीर। कहानी की बात करें तो कहानी दो टाइम पीरियड की दिखाई गई है, 1978 एंड 2025। पाकिस्तानी आर्मी चीफ जो कि पूरा का पूरा सरफिरा है, जिसका रोल मुकेश ऋषि ने प्ले किया है, वो पाकिस्तानी आर्मी चीफ 1978 में पाकिस्तान में न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने की तैयारी शुरू कर देता है ताकि वो इंडिया को नुकसान पहुंचा सके। पर इंडियन स्पाई एजेंट जिसका रोल नवीन कस्तूरिया ने प्ले किया है, वो पाकिस्तान जाकर इंडियन एम्बेसी में डिप्लोमेट की जॉब लेकर अपनी हिम्मत, शार्प माइंड, एक्सीलेंट इंटेलिजेंस से पाकिस्तान के आर्मी चीफ के न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने वाले मंसूबे को कामयाब नहीं होने देता। नाउ कट टू 2025। उसी पाकिस्तानी आर्मी चीफ का ग्रैंडसन जिसका रोल सूर्या शर्मा ने प्ले किया है, वो भी पाकिस्तानी आर्मी का टॉप रैंक ऑफिसर रहता है एंड वो भी पाकिस्तान में न्यूक्लियर बॉम्ब बनाकर अपने लेट ग्रैंडफादर के अनफिनिश्ड ड्रीम को पूरा करना चाहता है। पर इस बार इंडियन स्पाई एजेंट जिसका रोल मोनी रॉय ने प्ले किया है, उसे रोकने की कोशिश करती है। दोस्तों वेब सीरीज का प्लॉट बहुत बेहतरीन है एंड कास्ट भी बेहद तगड़ी है, पर कहानी और स्क्रीन प्ले का एग्जीक्यूशन पहले एपिसोड को छोड़कर बाकी के एपिसोड्स में बहुत ही लूज, मैकेनिकल और बचकाना है। जैसे जैसे वेब सीरीज आगे बढ़ती है, लॉजिक एकदम खत्म होते हुए चला जाता है। मजाक की हद तो तब हो जाती है जब नवीन कस्तूरिया नकली सा गेटअप लगाकर हर खतरनाक काम को बहुत ही आसानी से हैंडल कर लेते हैं, जैसे कि ये कोई बच्चों का खेल हो। और ताजुब की बात यह है कि साफ पता चल रहा है क्लोजअप में कि ये गेटअप बिल्कुल ही फेक है, पर डायरेक्टर ने उसे कैसे अप्रूव कर दिया, ये तो सोचने वाली बात है। चलो यहाँ तक भी मान लिया कि ठीक है, पर पागलपने की हद तो तब हो गई जब एक सीन में अगेन नवीन कस्तूरिया बेकार सा भद्दा सा गेटअप लगाकर पाकिस्तानी सोल्जर के सामने आ जाते हैं, और जब पाकिस्तानी सोल्जर उनसे उनकी आइडेंटिटी के बारे में पूछता है, तब वो बोलते हैं उसे कि मैं इंडिया का जासूस हूँ। और वो पाकिस्तानी सोल्जर नवीन कस्तूरिया की पूछताछ या तलाशी करना तो दूर, वो पाकिस्तानी सोल्जर नवीन कस्तूरिया के इस जवाब को सुनकर ठहाके लगा के हंसने लगता है एंड उन्हें इजीली जाने देता है। मतलब कुछ भी यार, हद है पागलपंती की। कोई लॉजिक नहीं, कोई प्लानिंग नहीं, जो भी हो रहा है बिना सर पैर के हो रहा है। पाकिस्तानी लोकेशन का सेट जब सिनेमा में तैयार किया जाता है तो इस बात का कम से कम ध्यान रखा जाता है कि ऑडियंस को ये विश्वास हो जाए कि वो जो लोकेशन देख रही है वो पाकिस्तान के किसी शहर की है। पर इस सीरीज में पाकिस्तानी लोकेशंस का जो सेट लगाया गया है, वेरी वेरी पुअर। इंडियन सिनेमा में पाकिस्तानी सेट का बेस्ट एग्जांपल देखना है तो 2013 में आई फिल्म डी डे को देख सकते हैं। उस फिल्म के आर्ट डायरेक्टर्स ने पाकिस्तानी सेट की लोकेशन डिजाइन करके जिस तरीके से एग्जीक्यूट की है, उसकी जितनी भी तारीफ की जाए वो बेहद कम है। और रही सही कसर फिल्म के लास्ट सीन को कबाड़ा करके कर दिया गया है। अरे भाई, अगर कॉपी करनी भी है तो तरीके से करो। फिल्म के लास्ट सीन को डिट्टो कॉपी किया गया है बेन एफ्लेक की आर्गो मूवी के एंडिंग सीन से। बात की जाए एक्टिंग परफॉर्मेंस की तो मुकेश ऋषि ने पाकिस्तानी आर्मी चीफ के कैरेक्टर में जो कैरेक्टराइजेशन किया है वो एकदम कमाल का है। उनकी बॉडी लैंग्वेज, उनके डायलॉग्स एंड डायलॉग डिलीवरी के बीच के पॉज में उनकी खौफनाक स्माइल एंड उनकी आवाज के बारे में तो क्या ही कहना। मुकेश ऋषि इंडियन सिनेमा के वेटरन हैं एंड वो अपने करियर में पहले भी ब्रिलियंट परफॉर्मेंसेस दे चुके हैं इन फिल्म्स लाइक सरफरोश एंड कुरुक्षेत्र। बट अकॉर्डिंग टू मी, उन्होंने अपने करियर की इस वेब सीरीज में सबसे क्रीम एंड पॉलिश परफॉर्मेंस दी एंड ये अनाउंस कर दिया है कि अभी भी वो अपनी कला से इंडियन सिनेमा को बहुत कुछ दे सकते हैं। नवीन कस्तूरिया एज स्पाई एजेंट, उन्होंने काफी सुलझी हुई परफॉर्मेंस देने की कोशिश की है अपने कैरेक्टर में, पर जिस तरीके से फिल्म को शूट किया गया है उसी वजह से उनकी परफॉर्मेंस लूज लगती है। मोनी रॉय की भी परफॉर्मेंस ठीक है। सूर्या शर्मा बहुत ही कैपेबल एक्टर हैं। उनकी परफॉर्मेंस ये काली काली आंखें, अनदेखी में या जब भी उन्हें मौका मिला है तो उन्होंने अपनी इंटिमिडेटिंग स्क्रीन प्रेजेंस से छाप छोड़ी है। बहुत ही डिसअपॉइंटिंग है कि उनके जैसे काबिल एक्टर के पोटेंशियल को इस वेब सीरीज में यूटिलाइज नहीं किया गया है। इससे बढ़िया तो उनकी जगह किसी और को कास्ट कर लेते। डायरेक्शन की बात की जाए तो इस वेब सीरीज का सबसे कमजोर एस्पेक्ट डायरेक्शन ही है। फारूक कबीर ने इतनी उम्दा कहानी को पता नहीं क्यों विदाउट एनी टेक्टिकल एंड फिजिकल सेंस के शूट कर दिया है एंड ऐसा उन्होंने क्यों किया ये तो वही बेहतर समझ सकते हैं। फोटोग्राफी भी वैसी ही है जैसा कि डायरेक्शन है।
बाकी जो दर्शक फैंसी स्पाई थ्रिलर के फैन हैं वो इस वेब सीरीज को देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं कोई फिल्म या वेब सीरीज के रिगार्डिंग वीडियो डालूं तो आप सभी तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। थैंक्स वेरी मच।